एक फकीर ने एक कुत्ते से कहा, तू है तो बहुत वफादार, मगर तुझ में 3 कमियां हैं। तू पेशाब हमेशा दीवार पे ही करता है। तू भिखारी को देखकर बिना बात के ही भौंकता है। तू रात को भौंक भौंक के लोगों की नींद खराब करता है। इस पर कुत्ते ने बहुत ही बढ़िया जवाब दिया। कुत्ता बोला, ए बंदे, सुना, जमीन पर पेशाब इसलिए नहीं करता कि कहीं किसी रब के बंदे ने वहां बैठकर रब को सजदा ना किया हो। भिखारी पर इसलिए भौंकता हूँ कि वो अल्लाह को छोड़कर लोगों से क्यों मांगता है, जो कि खुद भिखारी है। और रात को इसलिए भौंकता हूँ कि ए गुनहगार इंसान, तू गफलत की नींद में क्यों सोया हुआ है। उठ, अपने उस खुदा को याद कर जिसने तुझे इतना सब कुछ दिया है।